हेलो। तो कैसे हैं सारे भाई लोग? तो आज का वीडियो कुछ इस प्रकार है कि मैं जा रहा हूँ इस टाइम आर्य बाजी के घर। क्यों जा रहा हूँ ये वहाँ जाकर आपको पता लगेगा। उससे पहले एक बात बतानी है, वो है जो मैं ये बता रहा था, जो मोटो मैडनेस था सेक्टर 10 में चंडीगढ़ में, वो अब दिल्ली 137 ओखला फेस 1 में चला गया। तो चंडीगढ़ से बंद हो गया वो। जिनको भी अगर अब लेना है राइडिंग गियर से रिलेटेड, या जिनको भी राइडिंग गियर लेने हैं, उनको अब सीधा दिल्ली जाना पड़ेगा। ओए ओए वीडियो जिसने पिछली नहीं देखी, पिछली वीडियो देखे। धूम्रपान सेहत के लिए हानिकारक है अंकल। अंकल नहीं अंकल, चलो छुट्टा लगा रहे हैं अंकल, कोई बात नहीं, कर दो यार ग्रीन। मारो टॉपिक टॉपिक टॉपिक। आजकल भाई अपना टॉपिक मारने लग गया। वैसे तो गलत है टॉपिक मारना, स्टंट करना, लेकिन क्या करें। आर्य बाजी का घर ये रहा। और बर्ड्स हाँ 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 हाँ। रेडिएटर फैन जो है वो चल रहा है, बाइक बहुत गर्म हो गया है। तो हम लोग वेट कर रहे हैं कि हम लोग जहाँ जाने वाले हैं उससे पहले बाइक का रेडिएटर फैन बंद हो जाए, बिकॉज इट इज़ डिसिपेटिंग अ लॉट ऑफ हीट। तो जो टाइम हो रहा है शाम के 7 बज रहा है और ये टाइम है दुनिया का बाहर निकलने का। इट इज़ सैटरडे नाइट और सैटरडे इवनिंग एंड वी आर गोइंग टू हैव अ बॉल ऑफ अ टाइम। आज सैटरडे संडे बट संडे को भी यहाँ पे बहुत अच्छा क्राउड होता है। अच्छा है, देखने की बहुत अच्छा है।
पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करना है तो शेयर भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट का इंतज़ार करिए, जल्दी नेक्स्ट पार्ट भी आएगा। थैंक यू।